यू माइट हैव हर्ड अबाउट मी. मेरी फोर्थ रैंक आई है इस बार एंड आई एम अ मेडिकल साइंस ग्रेजुएट. आई एम एन MBBS एंड आई वॉज डूइंग MD विच आई लेफ्ट, सो आई डोंट हैव दैट डिग्री. एंड दिस इज माई फर्स्ट अटेम्प्ट एंड माई ऑप्शनल वॉज ऑल्सो मेडिकल साइंस. एनीबडी फ्रॉम मेडिकल साइंस ऑप्शनल? वेरी रेयर बट गुड. ओके, सो आई बिन कॉल्ड कि मैं आपको अपना स्ट्रैटेजी बताऊँ. I used to sit here till December, as you all know. I am a student of the mains test series, not the classroom or PT, but a student of the test series. Or I have given, I think, 10 or so tests, jo pre ke baad hote hain, all of them, by coming to this very center, sitting where you're sitting. So, main batati hu, I just want a few things, you know, to be made clear. First of all, as you all know, it is 50% luck and 50% hard work. सो आई बिलीव आई हैव बीन एक्सट्रीमली लकी. तो आप प्लीज़ जो भी सुने ये मत सोचना कि इफ़ यू डू दिस यू विल गेट थ्रू, बिकॉज देर इज़ अ बिग एस्पेक्ट ऑफ लक इन इट. एंड नंबर टू इज़ प्लीज़ हैव अ लिटिल फेथ इन वॉट आई एम सेइंग. कुछ चीज़ें आपको काफ़ी अनबिलीवेबल लगेंगी बट आई कैन प्रॉमिस यू दैट आई एम बींग वेरी ऑनेस्ट. ओके, आई मे बी आई हैव बीन लकी बट ट्राई टू बिलीव वॉट आई एम सेइंग. ठीक है, तो लेट्स बिगिन. वेन इज़ द प्रिलिम्स? Prelims is on 7th. So we'll begin with prelims ka chota sa. First of all, a few general things about prelims. Sabse pehle toh, do not spend more than 2 months exclusively on prelims. Theek hai? This is one mistake that I've seen a lot of people make. Ki wo sirf prelims ki tayari karte rehte hain August tak. And then they think ki jab result aayega then we'll prepare for mains. Do not do that. Theek hai? If you are a sincere student, if you are working hard, I can assure you you'll get through prelims. And I can say this because I was doing MD, you know, in pediatrics in till November 2014. I resigned from it in December. Uske baad I came back, I started preparing for mains first. Someone told me ki pehle mains ki tayari karo. And starting from May of 2015, I started preparing for prelims. And I got through prelims. Theek hai? And so this is what I want to say, ki aap prelims ki zyada tension mat le. If you are sincere, you will get through. Because it is a qualifying exam. Keep this in your mind. You know, you will get nothing by getting 200 out of 200 in prelims. Theek hai? Now that CSAT is made qualifying, uske liye zyada kuch baat karne ki zarurat hi nahi hai. It's just maths plus minus, English thoda sa, it's 10th level ka cheez hai. So do not worry about it, do not go for special ye wo 10 minutes, 30 minutes wali classes. Very simple, and anybody with a little bit of aptitude can get through paper 2 of prelims. Paper 1, which is GS, uske bare mein, in short, what I can tell you is that aap jo bhi padh rahe ho, whatever you are reading, notes ho, books ho, spectrum ho, current affair ho, anything that you are reading, should be supplemented with doing test papers. That is the most important advice that anybody can give you about prelims. मैंने जून जुलाई तक भी काफ़ी सारा मेंस का पढ़ा था बिकॉज आई हैड माई ब्रदर गाइडिंग मी एंड उसने मुझे बोला था कि 23 अगस्त को प्रिलिम्स है तो तुम क्या करो 1 अगस्त को जाओ किसी भी 2 रेप्यूटेड कोचिंग सेंटर्स के सारे पेपर्स ले आओ. सो गेट सम 40-50 पेपर्स एंड फिनिश देम इन 20 डेज एंड दोज विल बी दैट इज द प्रिपरेशन दैट इज रिक्वायर्ड फॉर क्रैकिंग प्रिलिम्स एंड दिस इज समथिंग वेरी ट्रू. इसीलिए मैं कह रही थी हैव अ लिटिल ट्रस्ट इन मी. आप कितना भी पढ़ लें यू कैन लर्न होल ऑफ स्पेक्ट्रम, यू कैन लर्न ऑल ऑफ इकोनॉमिक्स, पूरा करंट अफेयर. इट विल नॉट बी मोर हेल्पफुल देन सॉल्विंग अबाउट 20 टेस्ट पेपर्स. ठीक है, बिकॉज देयर इज नो सिलेबस ऑफ प्रिलिम्स अनलाइक मेंस. प्रिलिम्स विल कैच एवरीथिंग विच इज अंडर द सन. सो इसके लिए इट इज़ वेरी एसेंशियल दैट यू हैव जॉइंड दिस. दिस इज अ वेरी रिप्यूटेड प्लेस ऑफकोर्स. तो आप यहाँ के कोचिंग के पेपर्स ले लें, कहीं और के ले लें. यू हैव एनी अदर गाइडेंस, समबडी गिविंग यू पेपर्स, डू इट. ऑनलाइन मिल रहे हो, डू दैट. दी मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवाइस रिगार्डिंग प्रिलिम्स. नंबर टू दैट आई कैन टेल यू, सोर्सेज तो सबको पता होते हैं प्रिलिम्स के. वॉट इज एसेंशियल इज कि आप एक बार कंट्रोल्ड एनवायरमेंट में टेस्ट दे दें ताकि यू नो कि आप कितनी नेगेटिव मार्किंग कर देते हैं. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, बिकॉज आई attempted some 80 questions and when I was attempting I think I felt ki mere sare sahi hain. I found the paper very easy last year ka jo hamara aaya tha and when I came back I realized ki mere 20-25 to galat the. So this should not happen with you. So try to reduce your negative marking kyunki maine koi bhi controlled setting mein test nahi diya tha. I did it all in my room
कि कर रहे हैं, फिर आंसर देख रहे हैं, फिर उसको बुक की तरह पढ़ ले रहे हैं पेपर को, यू नो दैट वे. सो दिस इज वन थिंग दैट यू शुड लर्न फ्रॉम मी. यू शुड गिव वन और टू टेस्ट इन कंट्रोल सेटिंग, या तो आप अच्छे से अपने को असेस कर लें उसी तरह घर पे बैठ के भी. सो दैट इज वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग रिगार्डिंग प्रिलिम्स. प्रिलिम्स इज क्वालिफाइंग, ठीक है? सो डोंट गेट टू स्ट्रेस्ड अबाउट इट. आपके चाहे 100 आ रहे हो चाहे 200 आ रहे हो, इट डजेंट रियली मैटर, राइट? योर एम इज टू गेट थ्रू द मेन्स एग्जामिनेशन. दैट इज वॉट विल गेट यू इन द फाइनल लिस्ट. दैट इज वॉट विल मेक यू अ टॉपर. सो आई विल टॉक मोर अबाउट दैट, ठीक है? प्रिलिम्स इज कूल, ओके? एनी कंटेंट रिलेटेड अगर क्वेरीज हैं तो वो तो यू हैव टीचर्स, यू हैव गाइडेंस, एम्पल गाइडेंस इन राजेंद्र नगर, मोर देन रिक्वायर्ड. सो आई कैन ओनली से कि आप पेपर्स करें, इट विल सेल यू थ्रू, ठीक है? देन वी कम टू मेन्स. मेन्स के लिए वॉट हैपन्स इज वेन यू आर डन विथ प्रिलिम्स, यू आर लेफ्ट विथ 3 ऑड मंथ्स, एंड दैट इज द टफेस्ट पार्ट ऑफ द एंटायर ईयर. दैट इज द पार्ट जहाँ पे एवरी डे योर स्ट्रेंथ विल बी टेस्टेड एज मच एज योर नॉलेज, बिकॉज एवरी डे यू विल फील दैट यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग. आपका ऑप्शनल छूट जाएगा इफ यू आर डूइंग पेपर 1, पेपर 2 छूट जाएगा इफ यू आर डूइंग पेपर 4, एसे छूट जाएगा इफ यू आर थिंकिंग ऑफ इम्प्रूविंग ऑप्शनल्स. सो दैट इज वन प्लेस जहाँ पे वेरी स्पेसिफिकली आई विल से वर्क ऑन योर माइंड. डू नॉट गेट बॉग डाउन. आप ऐसा मत सोचिए कि आपको हर दिन सब कुछ पढ़ना है. यू कम टू गिव अ टेस्ट, यू गेट मे बी 60 मार्क्स इन इट. डू नॉट गेट बॉग डाउन बाई दैट, ओके? इट इज अ लॉन्ग प्रोसेस. चाहे कोई आपको कुछ भी कह दे, योर रैंक एंड मेरिट विल बी डिसाइडेड ऑन 3rd of December. वही डेट है ना शायद मेन्स की, बस. तो उसके पहले कोई टॉप कर रहा है, कोई लास्ट आ रहा है, इट डज नॉट मैटर. होल्ड योर पेशेंस, होल्ड योर स्ट्रेंथ फॉर 3rd of December. That is the day you're going to be tested. मेरे साथ ऐसा बहुत हुआ था. I was very secluded. मैं टेस्ट देने आती थी, somebody used to say ये हो गया, ये बिल आया, ये एक्ट आया, I used to go back and cry for an hour. फिर मेरा एक दिन खराब होता था उसमें. Do not do that. End तक you will do well. Okay, have this confidence in yourself. And this is what I have been writing and saying to many people, कि more than knowledge, this is a test of your strength, of your patience, of your personality. ठीक है? मेंस के जो नंबर होते हैं, मेंस का जो मार्किंग पैटर्न है, दैट इज समथिंग सो ओपेक कि मैं भी नहीं बता सकती कि मुझे क्यों मिल गए, है ना? व्हाई आई गॉट सिलेक्टेड, बिकॉज आई डोंट नो व्हाट वर्क्ड व्हाट डिड नॉट. अभी नंबर्स आ गए हैं, इवन देन आई कैन नॉट टेल यू. आई विल टेल यू वन वेरी पर्सनल थिंग. पेपर 2 देने के बाद व्हेन आई केम बैक, आई वॉज क्राइंग. आई वॉज एक्चुअली क्राइंग इन माई होटल रूम जब मैं वापस आई थी, कि ये तो मतलब बर्बाद हो गया. एंड यू नो व्हाट हैपेंस, यू स्पेंड ऑल योर टाइम प्रिपेयरिंग पेपर 2 and 3, राइट? 1 तो हार्डली कोई पढ़ता है, 4 तो ऐसे ही बहुत पता नहीं कौन पढ़ता है और कहाँ से क्वेश्चन आते हैं. एंड यू मे बी यू प्रिपेयर योर ऑप्शनल एंड यू प्रिपेयर 2 and 3. मतलब आई यूज टू डू दैट. और जब मेरा 2 वॉज अ पेपर इन विच आई वॉज क्लोज टू टीयर्स वाइल गिविंग द पेपर, एंड आई एक्चुअली क्राइड वाइल कमिंग बैक. Because I did not have an idea about 5 or 6 questions. बिल्कुल ही नहीं, कभी देखे ही नहीं टाइप के. And the rest of it तो वही time management से ही थोड़ा screw up हो जाता है. So that is what happened and I have got 96 marks in it, which is probably a very good score in paper 2 this year. People have not crossed 80, most of them, some have not crossed 90. So it is apparently the best. मतलब paper 1 से ज़्यादा number मुझे 2 में आए. So this is what you should learn from my experience. This is the only thing that I am better at than all of you. It is not knowledge, it is just experience. Take this experience from me. Aapko koi lage ki you have done this horrible big mistake, it does not work out that way. Theek hai? Many times, so what I should have done is I should have come back and read 3 and 4. Maine us din itna time barbaad kiya kyunki I was crying because of paper 2. So don't do that. Now coming to the strategy. Mains में there is the first paper is an essay. You have to write 2 essays. Okay? Quick points about the essays. There is no ideal essay. किसी भी topic का कोई essay नहीं होता है. Just go through the topics जो आए हैं. You know, you will, 2 friends can interpret that sentence differently. इतना subjective essay आता है paper में. Right? I wrote an essay on dreams and dreams that don't let India sleep. This was one essay. Now this is something so wide in scope, है ना? कोई भी, it can be so different for so many people. For a doctor it can mean something different, for an engineer it's different. आपका कोई और optional है, आप उस side से सोच सकते हो. So for an essay, what I did was, do not do it, I did not write any single essay.
मेरे पास टाइम ही नहीं मिला मुझे, मैं इतना सारा बाकी सब कुछ पढ़ना था. डू राइट अ कपल ऑफ एसेज, क्योंकि वहाँ पे जाके टाइम मैनेजमेंट बिकम्स एन इशू. तो एक बार ट्राई टू राइट 2 essays in 3 hours, ठीक है. अदर देन दैट नो स्पेशल प्रिपरेशन इज नीडेड. एवरी थिंग दैट यू आर प्रिपेयरिंग फॉर इन GS विल हेल्प यू इन राइटिंग द एसे इफ यू आर थरो विद द न्यूज़पेपर, विद आर्टिकल्स, विद फ्रंट लाइन, विद दिस दैट, वट एवर यू आर रीडिंग, तो वहाँ पे बन जाएंगे वो जितने 1200-1000 वर्ड्स मांगते हैं, यू कैन डू इट. वन थिंग दैट आई डिड वॉज कि एक दिन पहले वेन आई वेंट टू दैट होटल, कुछ करने को नहीं था, सो आई गूगल्ड द कोट्स ऑफ सम इम्पॉर्टेंट पीपल. ओके, यू कैन लाइक आई गूगल्ड नेल्सन मंडेला, महात्मा गांधी, मैक्स वेबर, और कौन था, मार्टिन लूथर किंग, लिंकन, कोट्स ऑन डेमोक्रेसी, ऑन नेशनलिज्म, ऑन नेशन बिल्डिंग, ऑन एजुकेशन. तो आई लाइक रीडिंग कोट्स, तो मैंने ऐसे 10-12 कोट्स लिख लिए, वो मैंने 10-12 बार पढ़ लिए कि अच्छा एजुकेशन पे ये बोला है, कोफी अन्नान ने पीस पे ये बोला है, किसी ने कुछ बोला है. होना ही होना है कि जो एसेज आएंगे यू कैन स्टार्ट वन ऑफ देम बाय दिस, क्योंकि डेमोक्रेसी, पीस, नेशन, यूथ, इनके अलावा कहाँ से आएंगे ऐसे, या वुमेन. तो दिस इज कॉल्ड, यू नो, दिस इज समथिंग स्मार्ट दैट आई थिंक आई डिड. तो डू दिस, एक दिन पहले लर्न अ फ्यू कोट्स, स्टार्ट योर एसे विद अ कोट, एक्सप्लेन द कोट, इट गिव्स अ वेरी नाइस टच टू इट ना, कि आपने इतना पढ़ा है दैट यू नो व्हाट कोफी अन्नान थॉट ऑफ पीस, एंड इट इज जस्ट समथिंग दैट यू रेड यस्टरडे, बट दिस इज हाउ यू शुड प्रिपेयर. और फिर आप एंड भी कर दो एक कोट से, इट विल गिव अ वेरी नाइस यू नो फीलिंग टू द पर्सन हुज चेकिंग आई सपोज, और अच्छा अच्छा हो जाता है. ऐसे में ज़्यादा टेंशन की ज़रूरत नहीं है. बी वेरी डाइवर्स अबाउट इट, बहुत सारे पॉइंट्स ले लो. ड्रीम है तो बस ये नहीं कि जो तुम्हारी ड्रीम है बस वही लिखाया 10 pages में. टॉक अबाउट इकोनॉमिक ड्रीम क्या हो सकती है, सोशल क्या हो सकता है, ये ड्रीम है तो इसके 10 aspects क्या है, इफेक्ट्स क्या है, पहले क्या होगा. चार्ट दैट थिंग इन योर माइंड फॉर 7 minutes और सो, एंड देन राइट. ठीक है, एनी थिंग यू राइट विल बी ऑफ अ वंडरफुल स्टैंडर्ड, दैट आई कैन एश्योर यू. इसलिए आप ऐसे मत करो. आई हैव नोन पीपल हु हैव रिटन थिंग्स एंड कट एंड देन रिटन अगेन. डू नॉट डू दिस. द पर्सन हु इज चेकिंग मे बी हैज इवन लेस नॉलेज देन यू, यू नो, यू हैव बीन प्रिपेयरिंग. तो डू नॉट डू दिस. थोड़ा अपने में कॉन्फिडेंस रखना है और ये कोट्स वाला थोड़ा करना है, एंड बी ब्रीफ, यूज सिंपल वर्ड्स, बस बी वेरी डाइवर्स अबाउट इट, और ऑप्टिमिस्टिक कंक्लूजन्स. चाहे कोई भी टॉपिक हो, चाहे टॉपिक बहुत ही सैड सा हो, वुमेन की हालत बड़ी ख़राब है, एजुकेशन कहाँ जा रहा है कंट्री का, यू शुड बी ऑप्टिमिस्टिक. ठीक है, सो ब्रिंग अप अ वेरी नाइस ऑप्टिमिस्टिक कंक्लूजन एंड फिनिश ऑन टाइम. एसे का इतना ही है. मेंस 4 papers. पेपर वन इज ऑल स्टैटिक, है ना, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, अ लॉट ऑफ क्या क्या, डिजास्टर एंड समथिंग. And society is one thing which is very that very dynamic in paper one. So the strategy should be static. आप prepare कर लो prelims के साथ, ठीक है, क्योंकि prelims के लिए तो पढ़ना ही है सारा. तो prepare it in a way कि answer answer भी लिखने आ जाए थोड़ा. geography का ना कोई पूछ दे कि ocean current पे 5 number है, तो you can write that, make that, क्योंकि prelims के लिए you are preparing. So very smartly जो parts overlap कर रहे हैं उनको आप अभी prepare कर रहे हैं August के पहले, fine. Society and others, a lot of booklets, a lot of this thing, that thing. I would say, किसी एक, if you respect or you have faith in someone coaching, get that material. और जो आपका newspaper की knowledge है, that will add. और कोई ऐसे static questions actually never come in UPSC. कि society क्या होती है, कितनी families होती हैं, generation क्या, these things do not come. The only thing that comes is, आज की society में खप पंचायत आ गई हैं, what do you think of that, yeah, what will you do for that. So that is something very relevant to you. Ye Hindu padhne se ya newspapers padhne se you will know, you can write a decent answer. So I am just here to, you know, I have heard this quote ki simplicity is the ultimate sophistication. So I am just here to simplify the process. Yahan pe aapko itne log mil jayenge who will complicate the process, who will say ki mains mein ye karna hai, wo karna hai, it's very difficult hai, bada ye hai, wo hai, aisa kuch nahi hai. ठीक है, तो पेपर वन में कंप्लीट द स्टैटिक पोर्शन विद द प्रीलिम्स. जो डायनेमिक है यू विल हैव इट, यू विल नो इट इफ यू आर अ सिंसियर स्टूडेंट. और आंसर राइटिंग तो आई विल टॉक अबाउट बाद में कि वो कितना इंपॉर्टेंस है टू इंक्रीज दैट. कमिंग टू पेपर टू, अ लॉट